بسم الله الرحمن الرحيم وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم عن سفيان بن عبد الله الثقفي رضي الله تعالى عنه قال قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا بعدك وفي حديث أبي أسامة غيرك قل آمنت بالله فاستقم رواه مسلم في باب جامع أوصاف الإسلام معزز حاضرين تمام قسم کی تعریف کبریائی و بڑائی حمد و ثنا اس رب الجلال کے لیے ہیں جنہیں ہم جیسے انسانوں کی تخلیق کی اور تخلیق کرنے کے بعد جو رشد ہدایت کے لیے اللہ رب العالمین ایک بعد دیگر انبیاء و رسول نمازتے رہے انہی میں سے ہمارے آخری نبی احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر ہزار ہزار درود و سلام نازل ہو. قالوا سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحکیم. معزز سامعین کرام, ہماری سیریز کا نام جو ہے وہ نشان منزل. آئیے ہم اس سیریز کے تعلق سے جو موضوع میں نے منتخب کی ہے وہ ہے ماذا بعد رمضان. اس تعلق سے ہم دیکھیں گے کہ لوگ رمضان کے مہینے میں بہت کچھ اعمال کرتے ہیں, نوافل کے تعلق سے دیکھی جائے, فرائض کے تعلق سے دیکھی جائے, لوگ زور و شور سے حصہ لیتے ہیں, لیکن ان کے برعکس رمضان کے گزر جانے کے بعد انسان پھر وہ اپنی پہلی حالت پہ اتر آتے ہیں اور وہ ساری چیز چھوڑ دیتے ہیں. آئے ہم اس تعلق سے دیکھیں گے. سب سے پہلی بات اور پہلا پوائنٹ میرا موضوع کا یہ ہوگا قدر الوقت, وقت کی قدر, وقت کی اہمیت کس قدر ہونی چاہیے. اس سلسلے میں سب سے پہلے میں ایک آیت قرآنی سورہ سجدہ سورہ نمبر 32 آیت نمبر 12 اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا وَلَوْ تَرَى إِذِ الْمُجْرِمُونَ نَاكِسُوا رُؤُوسِهِمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ رَبَّنَا أَبْصَرْنَا وَسَمِعْنَا فَارْجِعْنَا نَعْمَلْ صَالِحًا إِنَّا مُوقِنُونَ. یہ کن لوگوں کے سلسلے میں؟ یہ ایسے لوگوں کے سلسلے میں اللہ رب العالمین نے بتایا جو اپنے وقت کی کوئی قدر نہیں کی, وقت کی اہمیت کو نہیں سمجھا, جس کی بنیاد پر وہ قیامت کے دن وہ افسوس کرے گا. تو اللہ رب العالمین اپنے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کرتے ہوئے فرماتی وَلَوْ تَرَى إِذِ الْمُجْرِمُونَ نَاكِسُوا رُؤُوسِهِمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ رَبَّنَا أَبْصَرْنَا وَسَمِعْنَا فَارْجِعْنَا نَعْمَلْ صَالِحًا إِنَّا مُوقِنُونَ. کاش آپ دیکھتے ان گنہگاروں کو جب وہ اپنے رب کے سامنے سر جھکائے ہوئے ہوں گے. وَلَوْ تَرَى إِذِ الْمُجْرِمُونَ نَاكِسُوا رُؤُوسِهِمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ رَبَّنَا أَبْصَرْنَا. وہ ساری چیز ان کے آنکھوں کے سامنے جب منکشف ہو جائیں گی, کھل کر آ جائیں گی, تب وہ کہے گا, کیا کہے گا؟ رَبَّنَا أَبْصَرْنَا وَسَمِعْنَا فَارْجِعْنَا نَعْمَلْ صَالِحًا إِنَّا مُوقِنُونَ.
अल आलमीन, हमने सारी चीज देख ली और जितनी चीजें थी सारी चीज हमने सुन ली। इन्नकुन्नमुकिनून, लेकिन वो ये ख्वाहिश भी करेंगे क्या हमें दोबारा लौटा दी जाए। अरबी में लफ्ज रजा जब इस्तेमाल किया जाता है तो इसका मफाद ये होता है कि इंसान एक के बाद दोबारा ख्वाहिश करे कि दोबारा दूसरी मर्तबा किसी चीज को देख ली जाए, तो उसके सिलसिले में ये लफ्ज रजा अरबी में इस्तेमाल किया जाता। फरजिना नअमल सालिहन, क्यों? इस वजह से ये ख्वाहिश करता है ताकि हम दोबारा लौटाए जाए। किस बुनियाद पर? नअमल सालिहन, ताकि हम नेक अमल करें। उस वक्त को फजूल ना गुजारे, चर्सियों के साथ ना गुजारे, शराबियों के साथ ना गुजारे, जुआरियों के साथ ना गुजारे, बल्कि सिर्फ और सिर्फ हम अगर उस अवकात को गुजारेंगे तो तेरे इबादात में गुजारेंगे, अमल सवाले में गुजारेंगे और अमल सवाले करके आएंगे। क्यों? इस वजह से हमने सारी चीज अपनी आंखों से देखी। इन्नकुन्न मोकिनीन, हम यकीन रखने वाले। लेकिन ये बात बिल्कुल नहीं हो सकती। इंसान की जिंदगी में इंसान जो अमाल करेगा वही अमल सवाले उनको फायदा पहुंचाएगा, लेकिन इंसान अगर यह ख्वाहिश करे कि उनको दोबारा लौटा दिया जाएगा, दोबारा मौका दे दिया जाएगा कि दोबारा वो नेक अमल करके अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास आए, ऐसा मौका नहीं दिया जा सकता। जैसे सूरह मुनाफिकून के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुलहिकुम अमवालुकुम वला औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह वमन यफ़अल ज़ालिका फ़ौलाइका हुमुल ख़ासिरून وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين। أي ایمان والو, أي وہ لوگو جو ایمان لے آئے ہو, تم اپنے آپ کو اللہ رب العالمین کی عبادت سے یعنی اپنے مال اور اولاد کے چکر میں پڑ کر اللہ رب العالمین کی عبادت سے غافل نہ ہو جاؤ۔ اگر ایسا ہوا تو وہ نقصان اٹھانے والوں میں۔ और ये भी तरीका बताया गया, इंसान जब जिंदा रहता उस वक्त को वो कुछ भी नहीं समझता, उनकी कद्रो कीमत कुछ भी नहीं समझता, लेकिन इंसान ये ख्वाहिश करता है कि मैं इस मर्तबा लाल आलमीन तू मुझे दोबारा घर लौटा दे तो मैं बहुत ज्यादा तेरे रास्ते में सदका और खैरात करूंगा। लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ये बात कभी भी किसी भी सूरत में ये नहीं मानी जाएगी, क्योंकि उन्होंने इस वक्त की कोई अहमियत इस वक्त को कोई अहमियत नहीं दी, जिसकी बुनियाद पर उनकी बात रद्द कर दी जाएगी। وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُم مِّن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ فَيَقُولَ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَى أَجَلٍ قَرِيبٍ। اللہ تعالی ہمیں اصول بھی بتا رہا, طریقہ بھی سکھا رہا۔ کیا طریقہ؟ کہ اللہ رب العالمین نے اگر ہمیں مال دی ہے تو اس مال کو ہم کب خرچہ کریں۔ وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُم مِّن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ, اس سے پہلے کہ مجھے موت آ جائے۔ मौत आने से पहले जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो धन और दौलत हमें मुहैया कर रखी है उन मालों से दौलत से अल्लाह रब्बुल आलमीन के रास्ता में हम खर्चा करें, नहीं तो अगर ऐसा ना करे तो फयकूल रब्बी लौला अखरतनी इला अजलिन करीम फअसद्दका वअकुन मिन अस्सालिहीन। अगर इंसान ये इस वक्त को कोई अहमियत ना दे, वो अहमियत ना देने की वजह से वो इंसान ख्वाहिश करे मरने के बाद फयकूल रब्बी लौला अखरतनी इला अजलिन करीम फअसद्दका वअकुन मिन अस्सालिहीन, अगर मौत का वक्त आ जाए उस सूरत में वो ख्वाहिश करे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन फयकूल रब्बी लौला अखरतनी इला अजलिन करीम फअसद्दका वअकुन मिन अस्सालिहीन, ताकि मैं नेक आमाल करूँ और नेक लोगों में से हो जाऊं। लेकिन ये बात किसी भी सूरत में नहीं मानी जा सकती। क्यों? इनको जो वक्त दिया गया था, उम्र दी गई थी, जितनी मुद्दतें उन्होंने गुजारी उस वक्त की उन्होंने कदर नहीं की। बहरहाल किसी भी सूरत में उनकी बात नहीं मानी जा सकती। सूरह मोमिनून सूरह नंबर 23 आयत नंबर 99 और 100 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, क्या फरमाया? हत्ता इजा जा अहदहुम अलमौत قال رب ارجعون لعلي اعمل صالحا فيما تركت كلا انها كلمه هو قائلها। इस बात से भी वाजे हो जाती है इस कुरानी आयत से, क्या? जब भी किसी के पास मौत आती, हत्ता इजा जा अहदहुम अलमौत قال رب ارجعون, इंसान ख्वाहिश करता, क्या ख्वाहिश करता? الى العالمين, तो मुझे दोबारा लौटा दे दुनिया के अंदर। لعلي اعمل صالحا فيما تركت, क्यों? वजह यह होती है कि हमको जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उम्र दी थी, अल्लाह रब्बुल आलमीन जो उम्र मुहैया की थी उन वक्त को और उन उम्र को मैं गनीमत नहीं समझा, लेकिन जब मुझे मौत आ जाती है तो मैं उस वक्त को
ये समझता लाल आलमीन अगर तू मुझे दोबारा दुनिया के अंदर लौटा देगा तो जितनी प्रॉपर्टी जितनी धन और दौलत हमने छोड़ के आई है तो सारे के सारे तेरे रास्ते में मैं खपा दूंगा, तेरे रास्ते में खर्चा कर डालूंगा। लेकिन इंसान की ये बात नहीं मानी जा सकती। क्या कह रहा अल्लाह रब्बुल आलमीन, कल्ला इन्नहा कलिमतुन हुवा काइलुहा, हरगिज नहीं, ऐसा हो ही नहीं सकता। इन्नहा कलिमतुन हुवा काइलुहा, ये एक बात है जो इंसान कह रहा है। पता ये चला कि इंसान को जो दोबारा लौटाया जाएगा उनके दरमियान एक पर्दा है, एक आर है, बरजख है। बरजख को कयामत है, कयामत के दिन इंसान को दोबारा उठाया जाएगा। इनसे पहले इंसान चाहे जितने भी ख्वाहिश कर लें, इंसान की वो बातें नहीं मानी जा सकती। वक्त की कद्र के ताल्लुक से इमाम इब्न अबी दुनिया ने एक अच्छी बात कही है। अनिल हसन قال ليس يوم ياتي من ايام الدنيا الا ليتكلم يقول يا ايها الناس اني يوم جديد وانا من وانا على من يعمل علي في شهيد لو اني غربت الشمس لم ارجع اليكم الى يوم القيامه رواه ابن ابي دنيا في كتاب الزهد। इमाम नबी दुनिया ने अपनी किताब किताब ज़ुहद के अंदर इस रिवायत को नकल किया हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के ताल्लुक से। रावी हदीस हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह वो बयान करते हैं कि कोई भी ऐसा दिन नहीं, लैस यौमुन याती मिन अय्यामिद दुनिया, जमाने के एतबार से, दिनों के एतबार से कोई ऐसा दिन नहीं जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन बात ना करता। लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन क्या होता है, इंसान ये ना सोचे। अल्लाह रब्बुल आलमीन बता रहे इन्नी यौमुन जदीद, मजीद ये भी बता रहा वह अना अला मन यअमल फिया शहीद, साथ ही साथ मैं उस बात और उस शख्स के उस अमाल की शहादत देता हूँ जो अमल करता हूँ उस दिन। मजीद लव इन्नी गरबति शम्स लम अर्ज इलैकुम यौमल कयामा, अगर दिन को कोई गनीमत ना समझने की बुनियाद पर अगर सूरज को गुरूब डुबो दिया जाए तो इस सूरत में डुबोने के बाद लम अर्ज इलैकुम यौमल कयामा, तुम तक मैं कयामत के सुबह तक, कयामत के दिन तक फिर दोबारा लौट के नहीं आऊंगा। इन चीजों को हम नहीं देखते और इनकी कदर कीमत कुछ भी नहीं समझते। अब आए दूसरी बात जो इस मौजू के ताल्लुक से हमारी ये होगी, अल इस्तिकामत वद्दवाम अलल खैर, यानी कोई अमल करना और अमल पे फिर मुदावमत हमेशा की बरतना। अल्लाह रब्बुल आलमीन का इरशाद, إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون। سورة فصلت سورة نمبر 41 آيت نمبر 30 من الله رب العالمين إرشاد فرمایا يقينا جن لوگوں نے کہا إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا, जिन लोगों ने कहा हमारे परवरदिगार आलम रब्बुल आलमीन, सुम्म इस्तकामू कहने के बाद फिर इधर उधर वो भटके नहीं, क्या कहे, इन्नल लदीना कालू रब्बुना अल्लाह सुम्म इस्तकामू ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका, उसी पर फिर वो डट गए। तो ऐसे लोगों के सिलसिले में बशारत देते हुए अल्लाह रब्बुल आलमीन क्या बता रहे, तनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका, ऐसे लोगों पर फरिश्तों का नुज़ूल होता, फरिश्ते नाज़िल होते, नाज़िल होकर क्या क्या खुशखबरी सुनाते, تنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون। ना डरो, गमगीन मत हो, وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون, और उस जन्नत की बशारत देते हैं जिसका वादा अल्लाह रब العالمين ने तुमसे किया। यानी अल्लाह रब العالمين ने जिस जन्नत का वादा किया उस जन्नत की बशारत वो फरिश्ते सुनाते हैं उन लोगों को जिन्होंने ईमान लाने के बाद उसी रास्ते पर जिन्होंने इकरार किया अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारा परवरदिगार आलम है, उनके बाद उसी पर डट गया, ऐसे लोगों के सिलसिले। अब रहा सवाल कि कोई इंसान कोई अमल करे उनके बाद
कुछ लम्हात के लिए उस अमल को इख्तियार करे, उनके बाद छोड़ दे, ये किसी भी सही हदीस से या किसी भी दलील से ये साबित नहीं मिलता, ना सहाबे किराम के कौल से मिलता, ना सहाबे के अमल सिलसिले में मिलता, ना तबाइन का अमल मिलता, ना तबा तबाइन का अमल मिलता। बल्कि कोई अगर खास कर ले कि रमजान में इबादत की जाए, उनके अलावा सारे अवकात को खत्म कर दिया जाए, एक महीने इबादत की जाए, 11 महीनों को खत्म कर दी जाए, ये किसी भी तरीके से सही नहीं। इस सिलसिले में मैं एक रिवायत पढ़ देता हूँ जिससे और बात वाज़े हो जाती। अन सुफियान इब्न अब्दुल्लाह अस-सखफी रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु قال قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قل لي في الاسلام قولا لا اسأل عنه احدا بعدك وفي حديث ابي اسامه غيره قل امنت بالله فاستقم رواه مسلم في باب جامع اوصاف الاسلام। इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह इस रिवायत को इस बाब के अंदर ला रहे हैं, यानी फी बाब जामी औसाफ इस्लाम, जिसको जवामी उल कलिम के नाम से जाना जाता है। हजरत सुफियान बिन अब्दुल्लाह सकाफी रजी अल्लाह ताला ने वो बयान करते हैं कि मैंने कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मुझे इस्लाम के बारे में कोई एक ऐसी बात बताएं जो आपके बाद किसी से पूछने की जरूरत ना पड़े। हजरत अबू उसामा रजी अल्लाह ताला अन्हु के हदीस के अंदर गैरा का लफ्ज आया, तो अल्लाह के नबी सल्लम क्या बोले, कुल आप कहो, क्या कहो, आमंतु बिल्लाहि फस्तकिम, मैं अल्लाह पर ईमान ले आया, फिर उसी पर डट गया। दरअसल ये हदीस रसूल उस आयत करीमा की तफसीर है जो आयत करीमा मैंने आपके सामने पढ़ी, इन्नल लदीन कालु रब्बुना अल्लाह थुम्मा इस्तकामु ततनज्जलु अलैहिमुल मलाइका। अभी सिलसिले में मैं और एक रिवायत पढ़ देता हूँ जिससे और बात वाज़े हो जाती है कि इंसान अमल करने के साथ साथ कोई भी अमल करे, गरचे वो थोड़ा हो, लेकिन उस पर मुदावमत बरतना बहुत जरूरी है। अगर इंसान उस पर हमेशगी ना बरते तो इस सिलसिले में वो आमाल अल्लाह रब्बुल आलमीन को ना पसंद है और ना ही अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद है। आइए हदीस रसूल मिलाया था। अन आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अन्ना रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال सद्दु वकारिबु वअलमु लन युदखिल अहदुकुम अमलुहु अलजन्नता وأن أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن كلا رواه البخاري في باب الكسب والمداومة على الخير। इमाम البخاري رحمة الله عليه इस रिवायत को इस बाब के अंदर ला रहे हैं। रावी हदीस अम्मा आयशा सिद्दीका رضي الله تعالى عنها कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या फरमाया, कि मियाना रवि अख्तियार क्या करो, बुलंद परवाजी मत किया करो, सद्द दुआ करीबु, और ये भी सुन लो, इंसान अगर ये दावा करे कि सिर्फ रमजान उल मुबारक के महीने में वो सिर्फ रोजा रखे, तरावी की नमाज पढ़े, उनके अलावा जितने भी नवाफिल वगैरह हैं सारी नवाफिलों का एहतमाम करे, उनके अलावा सारी चीजों को कट ऑफ कर दे, जो ही रमजान गया सारी चीजों को खत्म कर डाले, तो उस सिलसिले में सुनो, अगर कोई ये दावा करे कि रमजान के बाद वो कुछ अमल ना करे, लेकिन रमजान में इतने सारे अमाल किए जिसकी बदौलत वो ये तमन्ना में और ये ख्वाहिश लगा के और ये आस लगा के बैठे हों कि मुझे जन्नत तो मिलनी ही मिलनी। इस सिलसिले में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, वालमु, ये जान लो, लयुदखिला अहदुकुम अमलुहु अलजन्नता, कोई इंसान ये ना सोचे हरगिज उसके अमाल उसको जन्नत में नहीं ले जा सकता। क्यों? ऐसे अमाल काबिले कबूल नहीं है। क्यों? वन अहब्बल आमाल इलल्लाह अदवामुहा व इन कल्ला, इसी वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ सबसे ज्यादा पसंदीदा वो आमाल है जिसमें हमेशा की बरता जाए, गरचे वो थोड़ा ही आमल हो, थोड़ा अमल हो, लेकिन उसमें मुदावमत जब तक ना बरती जाए तब तक वो आमाल अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ पसंद नहीं। ये तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के ताल्लुक से हदीस, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कौन सा अमल पसंद था। इस सिलसिले में मैं और एक रिवायत पढ़ देता हूँ। आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अन्हा कालत काना अहब्बु लिरसूल इला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लज़ी यदुमुहु अला साहिबी रवाहुल बुखारी फी बाबिल कस्द वल मुदावमति अलल अमली। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैहि इस रिवायत को भी इस बाब के अंदर ला रहे हैं। रावी हदीस अम्मा आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ही है।
वो बयान करती है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे ज्यादा पसंदीदा वो अमल था जिसमें उनके अमल करने वाले मुदावमत बरते, हमेशगी बरते, ऐसे ऐसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी पसंद था। पता ये चला कि इंसान कोई भी अमल करे गरजे थोड़ा हो लेकिन उस पे अगर वो मुदावमत बरते तो इंसान को वही अमल जन्नत में ले जा सकती है और वही अमल नजात का जरिया बन सकता। लेकिन इनके बरअक्स अगर कुछ महीने को वो खास कर ले और उस महीने में इबादत के जरिए से हो, नवाफिल वगैरह के जरिए से हो, फराइज के ताल्लुक से हो, जितने भी चार सारी चीजें, इन सारी चीजों का इस्तेमाल करे, उनके बाद सारी चीजों को जिमी वो महीना खत्म, सारी चीजों को खत्म करे, तो ऐसे आमाल ना अल्लाह रब्बुल आलमीन को पसंद है ना अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद है। अब इस सिलसिले में तीसरा जो मेरा पॉइंट होगा वो ये है अस्सलातुल मक्तूबा वत्तत्वात, फराइज के साथ साथ नवाफिल का भी एहतमाम किया जाए, नवाफिल का भी एहतमाम किया जाए। क्यों? इस वजह से कि फराइज के अंदर जो खामियां होगी उसकी भरपाई के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने फरिश्तों को हुक्म देगा कि नवाफिल मेरे बंदे के नवाफिल को देखा जाए, उनके बाद उसकी भरमाई कर दी जाए, पूरा कर दिया जाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया सूरह अनकबूत सूरह नंबर 29 आयत नंबर 45 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया वाकीमिस्सला फइन्नस्सलात तन्हा अनिल फहशाय वल मुनकर, नमाज कायम करो इसीलिए कि नमाज बुरी बातों से और फहश चीजों से रोकती है। अब इंसान के साथ जो कयामत के दिन सबसे पहले फैसला किया जाएगा हुकूकुल्ला के ताल्लुक से और नमाज के ताल्लुक से होगा। अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال इन अव्वल मा युहासबु الناس به يوم القيامة من أعمالهم الصلاة قال يقول ربنا عز وجل لملائكته وهو عالم انظروا في صلاة عبدي فإن أتمها أتمها أو نقصها فإن كانت تامة كتبت له تامة فإن كان انتقص منها شيئا قال انظروا هل لعبدي من تطوع فإن كان له تطوع قال أتم لعبدي فريضته من تطوعه ثم تؤخذ الأعمال على ذاكم رواه أبو داود في سننه في باب قول النبي صلى الله عليه وسلم وصحه الألباني رحمه الله। इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाह अलैह ने इस रिवायत को अपने सुनन के अंदर जिक्र किया और इमाम अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह ने इस रिवायत को सही करार दिया। रावी हदीस हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या फरमाया कि इंसानों के साथ कयामत के दिन जो सबसे पहले फैसला किया जाएगा आमाल के ताल्लुक से और नमाज के ताल्लुक से किया जाएगा। मजीद अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने फरिश्तों से कहेगा, क्या कहेगा कि मेरे बंदों की नमाज को देखे, क्या उनके आमाल को देखे कि क्या उनके नमाजों से उनके नामाए आमाल पूरा हो जाते या कम हो जाते। फैन का न तामा कुतिबत लहु तामा, तो मुकम्मल डिग्रियां उनको दे दी जाएगी, मुकम्मल अजर और सवाब उनको दे दिया जाएगा और नामाए आमाल उनके हाथ में थमा दिया जाएगा। फैन कानन तक जमीन हाशय, अगर कुछ भी घट जाए कुछ भी कम जाए तो अल्लाह रब्बुल आलमीन फरिश्तों से कहेगा हल्ले अब्दी मिन ततवई, क्या मेरे बंधु के पास कोई नवाफिल है, अगर नवाफिल मिल गया जिनके पास नवाफिल होगा तो अल्लाह रब्बुल आलमीन कहेगा अतिमु ले अब्दी फरीजतहु मिन ततवई, यानी मेरे उस बंदे कि आमाल के अंदर जो खामियां आ गई कमी आ गई उन कमियों को उन नवाफिल से ले लिया लेकर पूरी कर दी जाए, उनकी भरमाई कर दी जाए। तो पता ये चला कि इंसान अगर कोई अमल करे तो अमल के साथ साथ नवाफिल का भी एहतमाम क्या करे, क्यों? इस वजह से कि फराइज के अंदर जो खामियां रहती है
तो उन खामियां और उन जो कमी रहती है उन कमी को पूरा करने के लिए वो फराइज नवाफिल हमारे लिए काम आ सकती है और उन चीजों का अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे लिए काम आ देगा। और हर सूरत में फरिश्तों से ये मुतालबा करेगा कि मेरे बंदों के जो नेकियां कम गए उन नवाफिल को ले लिया जाए और उसकी भरमाई कर दी जाए। उनके बाद इंसान के पास इस तरीके से फिर कोई अमल खाली नहीं बचेगा, जिस सूरत में ये अमल के जरिए से इंसान जन्नत में पहुंच जाएगा। इसी सूरत में अब एक बात मैं ये भी बता दूं कि तालीम अहलिल बैत व इस्लाहुम, बाज लोग देखते हैं, बाज लोगों के घरों को देखा जाता जो तालीम से दूर होते, उनकी इस्लाह नहीं हो पाती, फहाशी उर्जनियत सारी चीजें भरपूर रहती है, इस्लाह नहीं, तालीम नहीं, तालीम से दूर, इस्लाह से दूर, कोई कुछ समझते ही नहीं। अल्लाह रब्बुल आलमीन सूरह तहरीम के अंदर इरशाद फरमाया, या अय्युहल लदीना आमनु कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा वकूदुहन नास वल हिजारा, ऐ वो लोगो, या अय्युहल लदीना आमनु कू अनफुसकुम, ऐ ईमान वालो तुम अपने आप को बचाओ, व अहलीकुम और अपने अहलो अयाल को बचाओ, वकूदुहन नास वल हिजारा जिसका ईंधन आग और इंसान होगा। इस आयत करीमा की तफसीर में हजरत अली बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु ताला ने फरमाते हैं, अल्लिमु अहलीकुम, यानी इस सूरत में इस आयत करीमा की तफसीर में ये बात बताई जाती है कि अपने अहल को तालीम सिखाओ और अहल अयाल के साथ इसलाह करो, अहल अयाल को भलाई का काम सिखाओ। इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह अलैह ने तल्खीसुल हबीर के अंदर इस रिवायत को और इस बात को सही हाकिम इमाम हाकिम रहमतुल्लाह अलैह के ताल्लुक से शर्त, सही मुस्लिम इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के शर्त पर रिवायत नकल की है और सही रिवायत। इसी तरीके पे इंसान अगर इसकी निगरानी ना करे तो इस सूरत में भी उनकी गिरफ्त होंगी। क्यों? इस बुनियाद पर कि इंसान अपने घर का रखवाला हुआ करता, निगरा होता, अगर वो निगरानी ना करे तो इस सूरत में उन्हीं से सवाल किया जाएगा। जैसे मिसाल के तौर पर आप यूं समझ सकते हैं, अला कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलिन अन रायतिही, हर शख्स निगरा है, अला सुनो, कुल्लुकुम राइन व मसूलिन अन रायतिही, अपने निगरानी के बारे में उनको जो जिम्मेदारियां उनपे थी वो सारी जिम्मेदारियों के बारे में सवाल किया जाएगा। अगर किसी के पास गुलाम है तो गुलाम अला माली राइन अला माल सैयदिही, तो वो भी निगरा है, क्या वो भी सरदार के माल की निगरानी के जिम्मे उनकी जिम्मेदारी है। अगर उनकी माल की सुरक्षित और हिफाजत सिरी सही तरीके से नहीं की तो उनको उनकी हिसाब उनको हिसाब देना पड़ेगा हर सूरत। इसी तरीके पे एक मर्द हो तो वो मर्द अपने घर वाले का पूरा रखवाला हुआ करता, निगरा होता कि उनको सही तालीम और तरबियत दे, सही तालीम और तरबियत अगर ना दे तो इस सूरत में उनके उनके साथ और उन्हीं से उसका सवाल किया जाएगा। हम ये बात बता रहे थे कि जैसे मिसाल के तौर पर अहले बैत घर वाले का जो असल मालिक होता है उन पे जिम्मेदारी होती है, उसी तरीके पे दूसरे जो नौकर वगैरह पे जिम्मेदारी होती है कि माल वगैरह की सुरक्षित करे। इसी तरीके पे एक तालीम एक अहम फरीजा है जिसके बगैर इंसान हलाल और हराम की तमीज नहीं कर सकता, बड़े और छोटे की तमीज नहीं कर सकता, और अगर वो इस तरीके पे तालीम हासिल ना करे तो इस सूरत में इंसान जन्नत हासिल नहीं कर सकता। कि किस तरीके से जन्नत हासिल किया जाए, तो आखिर में अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह आलमीन हमें मुकम्मल तरीके से अमल के मैदान में उतरने की तौफीक अता फरमाए। आखिर में अल्लाह रब्बुल आलमीन से ये भी दुआ है कि अल्लाह आलमीन जब भी तू हमें कायम रख, कायम दायम रख, किताबुल्लाह सुन्नत रसूल के मुताबिक अपनी जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह आलमीन जो भी हम अमल करें उसमें हमें मुदावमत बरतने की तौफीक अता फरमा। वाखिर दुआ अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. الدين النصيحة क्योंकि दीन खैरख्वाही का नाम।